أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سواء منكم في علمه تعالى من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف مستتر بالليل بظلامه وسارب زاهر بذهابه في سربه أي طريقه بالنهار له للإنسان مواقبات ملائكة تعتقب من بين يديه قدامه ومن خلفه ورائه يحفظونه من أمر الله أي بأمره من الجن وغيرهم إن الله لا يغير ما بقوم لا يسلبهم نعمته حتى يغيروا ما بأنفسهم من الحالة الجميلة بالمعصية وإذا أراد الله بقوم سوءا عذابا فلا مرد له من المعقبات ولا غيرها وما لهم لمن أراد الله تعالى بهم سوءا من دونه أي غير الله من زائدة وال يمنعه عنهم هو الذي يريكم البرق خوفا للمسافرين من السوائق وطمعا للمقيم في المطر وينشئ يخلق السحاب الثقال بالمطر ويسبح الرعد وهو ملك موكل بالسحاب يسوقه متلبسا بحمده أي يقول سبحان الله وبحمده وتسبح الملائكة من خيفته أي الله ويرسل الصواعق وهي نار تخرج من السحاب فيصيب بها من يشاء فتهرقه نزل في رجل بعث إليه النبي صلى الله عليه وسلم من يدوه فقال من رسول الله وما الله أمن ذهب أمن ذهب هو أم من فزة أم نحاس فنزلت به صاعقة فذهبت بقيف راسي وهم أي الكفار يجادلون يخاصمون النبي في الله وهو شديد المحال القوة أو الأخذ له تعالى دعوة الحق أي كلمته وهي لا إله إلا الله والذين يدعون بالياء والتاء يعبدون من دونه أي غيره وهم الأصنام لا يستجيبون لهم بشيء مما يطلبونه إلا استجابة كباسط أي كاستجابة باسط كفيه إلى الماء على شفير البئر يدعوه ليبلغ فاه بارتفاعه من البئر إليه وما هو ببالغه أي فاه أبدا فكذلك ما هم بمستجيبين لهم وما دعاء الكافرين عبادتهم الأصنام أو حقيقة الدعاء إلا في ظلال زياع لغات دیکھیے اسر القول اسر فعل ماضی سے غوائد مذکر غائب اسر یسر و اسرار باب افعال سے چھپانا پوشیدہ رکھنا جہر یہ فعل ماضی سے قواعد مذکر غائب ہے فتح یفتح سے جہرن مصدر آتا ہے ظاہر کرنا اشکارا کرنا مستغفین اصل میں مستغفیون یا کو ساکن کر دیا یا تنوین کے درمیان اجتماع ساکنین کی وجہ سے یا کو گرا دیا مستغفین ہو گیا اس میں فاعل ہے یہ پوشیدہ رہنا چھپنا سارے بن یہ بھی اس میں فاعل ہے سمیا سے آتا ہے مصدر آتا ہے سروبن سیدھا چلنا معقبات یہ بھی اس میں فاعل ہے باب افتعال سے اصل ہے معتقبات تا افتعال کو قاف سے بدل دیا قاف کو قاف میں ادغام کر دیا معقبات ہو گیا باری باری آنے والے یعنی فرشتے ان کو معقبات اس لیے کہتے ہیں کہ ان کی ڈیوٹی بدلتی رہتی ہے ایک کے بعد دیگرے ایک جاتے ہیں دوسرے آتے ہیں یونشئو یہ فعل مضارع واحد مذکر غائب ہے انشا یونشئو انشا باب افعال سے ابتدان پیدا کرنا ترجمہ دیکھیے اور تم میں سے وہ شخص کہ جو آہستہ بات کرے اور جو بآواز بلند بات کرے اور جو رات میں اس کی تاریکی سے چھپ جائے اور جو دن میں
अपने चलने की वजह से जाहिर हो उसके रास्ते में, वो सब अल्लाह के इल्म में बराबर है। और इंसान के लिए फरिश्ते हैं जो यके बाद दीगरे उसके पास आते रहते हैं, उसके आगे से भी या उसके पीछे से भी, जो उनकी उसकी हिफाजत करते हैं अल्लाह के हुक्म से, यानी बामर इलाही जिन वगैरह से हिफाजत करते हैं। बेशक अल्लाह तआला किसी कौम की हालत को नहीं बदलता है, यानी उसकी नेमत को उससे सलब नहीं करता, यहाँ तक कि वो अपनी हालत को खुद बदल दें, यानी अच्छी हालत को मासियत से बदल दें। और जब अल्लाह तआला किसी कौम के साथ अजाब का इरादा करता है तो उसको कोई टाल नहीं सकता, खा वो फरिश्ते हों या उसके अलावा। और उनके लिए यानी जिनके वास्ते अल्लाह तआला बुराई का इरादा करता है, उनके लिए अल्लाह के अलावा कोई हिमायती और मददगार नहीं, यहाँ पर मिन जायद है, जो उनसे अजाब को दफा कर सके। वही वो जात है कि जो बिजली को चमका कर दिखाता है, डराते हुए मुसाफिरों को बिजली के गिरने से, और उम्मीद दिलाते हुए मुकीम को बारिश के आने के सिलसिले में, और बारिश के पानी से बोझल बादलों को अल्लाह तआला पैदा करता है और उठाता है, और रात तस्बीह बयान करता है, और रात वो फरिश्ता है कि जिसके हवाले बादल सुपुर्द है, जो उसको जहां चाहता है हकाल कर ले जाता है। तो वो रात फरिश्ते अल्लाह के हम्द के साथ तस्बीह बयान करते हैं, यानी कहते हैं सुभान अल्लाह व बिहम्दी, और दिगर फरिश्ते भी अल्लाह तबारक की हैबत और जलाल से तस्बीह बयान करते हैं, और अल्लाह तबारक बिजलियों को भेजता है, और ये सवायक ये ऐसी आग है कि जो बादल से निकलती है, तो फिर उस बिजली को गिरा देता है जिस पर चाहता है, तो बिजली उसको जला डालती है। अगली आयत उस शख्स के बारे में नाजिल हुई जिसके पास नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों को भेजा जो उनको तो ईमान की दावत दें, तो उस शख्स ने कहा कि रसूलुल्लाह कौन है, और अल्लाह क्या चीज है, क्या सोने का बना हुआ है या चांदी का बना हुआ है या तांबे का बना हुआ है। तो उस पर सायका यानी बिजली गिरी और उसके सर की खोपड़ी को खत्म कर दिया, और वो लोग यानी कुफार नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिदाल करते हैं अल्लाह के बारे में, हालांकि अल्लाह तबारकुल्लाह सख्त कुवत वाला या सख्त पकड़ वाला है। अल्लाह तबारकुल्लाह के लिए ही सच्ची दावत है, यानी सच्चा कलमा है, और वो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है। और जो लोग अल्लाह तबारकुल्लाह के अलावा की इबादत करते हैं या अल्लाह तबारकुल्लाह के अलावा से दुआ करते हैं, ये या के साथ भी है और ता के साथ, या बदूना यदूना और तदूना, और वो बुत हैं, वो उनके दरखास्त को कबूल नहीं करते कर सकते कुछ भी उस चीज के बारे में जो उनसे वो मुतालबा करें, मगर उस शख्स के कबूल करने की तरह जो अपने हाथ को पानी की तरफ फैलाए हुए हो कुएं के मुंडेड़ पर, और उससे ये मुतालबा कर रहा हो कि पानी उसके मुंह में पहुंच जाए कुएं से उसकी तरफ बुलंद होकर, हालांकि वो पानी उसके पास पहुंचने वाला नहीं है, यानी उसके मुंह में कभी भी पहुंच नहीं सकता। इसी तरीके से ये बुत भी उनकी बातों को कबूल करने वाले और उनकी दुआओं को कबूल करने वाले नहीं हैं। और काफिरों की दुआ और काफिरों की बुतों की इबादत करना या काफिरों का हकीकतन दुआ करना नहीं है, मगर अकारते महज, यानी जाये होना और बर्बाद होना, उससे कोई फायदा नहीं है। माँ कबल की आयत में अल्लाह तबारकुल्लाह के वसत इल्मी और कमाल कुदरत का बयान था, आगे की आयत में भी उसी कमाल कुदरत और कमाल इल्मी को एक खास अंदाज से बयान फरमाया जा रहा है कि सवा मिनकुम फी इल्मिही तआला मन असर القول ومن جار به ومن هو مستخف مستتر بالليل بظلامه وسارب زاهر بذهابه في سربه اي طريقه بالنهار। तुम में से जो कोई भी आहिस्ता बात करे और जो बआवाज़ बुलंद बात करे, सब अल्लाह के इल्म में बराबर है। इसी तरह जो शख्स रात में छुपा रहे उसकी तारीकी में,
और जो शख्स दिन में रास्ता में चलने की वजह से जाहिर रहे, सब के सब अल्लाह के इल्म में बराबर हैं। मतलब यह है कि अल्लाह के का इल्म इस कदर वसी और मुहित है कि खुफिया तौर पर बात करने वाला और बआवाज बुलंद बात करने वाला दोनों अल्लाह के इल्म के एतबार से बराबर है कि दोनों के कलाम को यकसा तौर पर वो सुनता है और जानता है। इसी तरह रात की अंधेरी में छुपने वाला और दिन के उजाले में चलने वाला अल्लाह के इल्म कुदरत के एतबार से बराबर है कि दोनों के अंदरूनी और जाहिरी हालात से अल्लाह यकसा तौर पर वाकिफ है और दोनों को उसकी कुदरत यकसा तौर पर हावी है। उसकी दस्त कुदरत से कोई भी बाहर नहीं हो सकता। उसी का मजीद बयान आगे की आयत में है। चुनांचे फरमाया जा रहा है, लहू लिल इंसान मुअक्किबातुन मलाइकतुन तातकिबुहु बैन यदैहि कुद्दामिहि व मिन खल्फिहि वराइहि यहफ़ज़ूनहु मिन अम्रिल्लाह ऐ बिअम्रिहि मिन अल्जिन्न वगैरहिम। उसके लिए यानी इंसान के लिए उसके आगे पीछे से निगरानी करने के वास्ते यके बाद दिगरे आने वाले फरिश्ते लगे रहते हैं। मुअक्किबात तातकिबुहु यके बाद दिगरे आने वाले ड्यूटी से बदलने वाले फरिश्ते लगे रहते हैं जो अल्लाह के हुक्म से उसकी निगरानी करते हैं यानी उसके हुक्म से जिन वगैरह से हिफाजत करते हैं। यानी कहने का मतलब यह है कि इसी पर बस नहीं है कि अल्लाह ताला हर हाल में बराह रास्त हर शख्स को खुद देखता है, उसके तमाम हरकात और सकनात से खूब वाकिफ है। इसी पर बस नहीं बल्कि मजीद बरा अल्लाह के मुकर्रर किए हुए निगरान कार भी हर शख्स के साथ लगे हुए हैं जो पूरी जिंदगी का रिकॉर्ड महफूज करते हैं। ऐसे भी फरिश्ते हैं जो निगरानी करते रहते हैं और आमाल का रिकॉर्ड करते रहते हैं। या मतलब यह है कि अल्लाह के हुक्म से ये फरिश्ते बलाओं को दफा करने का जरिया बनते हैं और जिनों वगैरह से भी हिफाजत करते हैं। आगे फरमाया गया, इन्नल्लाह ला युगैरु मा बिकौमिन ला यसलुबुहुम नेमतहु हत्ता युगैरु मा बिअन्फुसिहिम मिनल हालतिल जमीलति बिल मासियति। बेशक अल्लाह ताला किसी कौम के हालात को नहीं बदलता यानी उसकी नेमतों को सल्ब नहीं करता यहां तक कि वो खुद अपने सिफात को न बदल ले के जो उनकी जात में पहले से मौजूद हैं यानी अपनी अच्छी सिफात को मासियत से न बदल ले। यहां अपने अहवाल को बदलने से मुराद यह है कि कौम इताअत और शुक्रगुजारी की हालत को छोड़ दे और मासियत और नाफरमानी की हालत को इख्तियार कर ले। तो मतलब यह होगा आयत करीमा का कि अगरचे अल्लाह ने इंसानों की हिफाजत के लिए फरिश्तों का पहरा लगा रखा है जो हर तरह की आफात और बलियात और जिन वगैरह के शर से हिफाजत करते रहते हैं, लेकिन वही इंसान जब मासियत और नाफरमानी इख्तियार करता है और नेमतों पर शुक्र और इताअत गुजारी छोड़ देता है तो अल्लाह तआला भी अपना हिफाजती पहरा उससे उठा लेते हैं। फिर खुदा का कहर और अजाब उस पर आ जाता है जिससे बचने की कोई सूरत नहीं होती है। आगे फरमाया गया, वइज़ा अरादल्लाहु बिक़ौमिन सूअन अज़ाबन फला मरद्द लहु मिनल मुअक्किबात वगैरह। और जब अल्लाह ताला किसी कौम के बारे में अजाब का इरादा कर लेता है तो उसको कोई रद्द नहीं कर सकता खा वो फरिश्ते हों या और कोई। वमा लहुम लिमन अराद अल्लाह ताला बिहिम सूअन मिन दूनिही ऐ गैरिल्लाहि मिन ज़ायदतुन वालिन यमनहु अनहुम। और नहीं है उनके वास्ते जिनके साथ अल्लाह तआला ने अजाब का इरादा फरमाया है अल्लाह तआला के अलावा कोई हामी नहीं है। यहां पर मिन ज़ायदा है, कोई हामी नहीं है जो उनसे अल्लाह के अजाब को दफा कर सके। मतलब यह है कि जब कोई कौम नाशुक्री और मासियत में मुबतला होती है और ऐलानिया तौर पर फिस्क व फुजूर में लग जाती है तो ऐसी कौम के लिए अल्लाह जब अजाब देने और तबाह करने का फैसला कर लेता है तो
तो ऐसे वक्त में अल्लाह के अलावा उस कौम का कोई मददगार नहीं होता जो उस कौम से उस अजाब को दफा कर सके। हत्ता कि जो फरिश्ते उनकी हिफाजत के लिए मुकर्रर होते हैं वो भी थोड़ी देर के लिए उससे अलहदा हो जाते हैं और वो उस आफत और अजाब में मुबतला हो जाता है। आगे फरमाया गया, हुवल्लज़ी युरीकुमुल बर्क़ा खौफन للمسافرين من السوائق وطمعا للمقيم في المطر وينشئ يخلق السحاب الثقال بالمطر। वही वो अल्लाह है जो तुमको बिजली चमका कर दिखलाता है दरा हाले कि वो मुसाफिरीन के लिए खौफ का जरिया होता है बिजली की करक से और मुकीम के वास्ते बारिश की उम्मीद का जरिया होता है और पानी से बोझल बादलों को पैदा करता है। ये जुमला अल्लाह तआला के कौल व इज़ा अरादा अल्लाह बिकौमिन सूअन फला मरद लहू पर मुरत्तब है और मिन जुमला दलाइल तौहीद में से है। इसमें इशारा है कि रहमत व इक़ाब अल्लाह ही की तरफ से आते हैं और ये जो है अल बर्क बिजली की उस चमक को कहते हैं जो बादलों के दरमियान से जाहिर होती है। बाज़ लोगों ने कहा है कि अल बर्क कोरे की उस चमक को कहते हैं जिससे बादलों को हकाया जाता है और खौफन और तमान हाल होने की वजह से मंसूब है कुम जमीर से। मतलब ये है कि अल्लाह ताला जब बिजली चमकाता है तो उससे कुछ लोगों की उम्मीदें वाबस्ता होती हैं, मसलन मुकीम लोगों की कि वो चाहते हैं कि बारिश हो, खेतियां सैराब हो और बारिश की उम्मीद लगाते हैं ताकि खेतियां सैराब हो जाएं। लेकिन ये उम्मीद लगाना उनका अक्सर हालत के एतबार से है वरना कभी न भी चाहते हैं मुकीम लोग कि बारिश हो, मसलन उस सूरत में कि पानी की जरूरत न हो बल्कि खुशकी की जरूरत हो, गल्ला वगैरह सुखाना हो, तो ऐसी सूरत में उनका न चाहना जाहिर है। और उस बिजली की चमक से कुछ लोगों को खौफ भी पैदा होता है, मसलन मुसाफिरों को खौफ पैदा होता है जबकि वो रास्ते में हों, बयाबान में हों, बचने की कोई शक्ल न हो, तो उससे उनको अंदेशा होता है कि कहीं बदन पर न गिर जाए, तबाही न हो जाए। और ये भी अक्सर हालत के एतबार से है वरना कभी मुसाफिर भी उससे उम्मीद वाबस्ता रखते हैं कि बारिश हो जाएगी तो पीने वगैरह के में काम आएगा, पानी का इंतजाम हो जाएगा। इस तरह देखो एक ही चीज है उसमें दो मतजाद सिफतें जमा होती हैं कि मिन वजहिन नेमत भी है और मिन वजहिन निकमत भी है जो अल्लाह के कमाल कुदरत की दलील है। हासिल ये कि बिजली से कभी शर मुतालिक होता है मुसाफिरों के वास्ते और कभी खैर मुतालिक होता है मुकीम के वास्ते। लिहाजा इंसान के लिए लाजिम है कि खौफ और रजा के दरमियान जिंदगी गुजारे क्योंकि अल्लाह की तरफ से कभी खैर की चीज जाहिर होती है जबकि वो बज़ाहिर शर मालूम होती है और कभी शर की चीज जाहिर होती है जो बज़ाहिर खैर मालूम होता है। इसी तरह अल्लाह की कमाल कुदरत की दलील ये भी है कि अल्लाह ताला बारिश के पानी से बोझल बादलों को पैदा फरमाता है और उसे बड़ी सूरत के साथ उस मकाम पर उठा ले जाता है जहां पानी की जरूरत रहती है और फिर बारिश बरसा देता है। आगे फरमाया गया, वयुसब्बिहु रादु हुआ मलकुन मुवक्कलुन बिस्सहाबि यसूकुहु मुतलब्बिसन बिहम्दिहि ऐ यकूलु सुभानल्लाहि व बिहम्दि। और राद जो एक फरिश्ता है जो बादलों को चलाने पर मुकर्रर है वो अल्लाह के हम्द के साथ तस्बीह बयान करता है यानी कहता है सुभानल्लाहि व बिहम्दि। जैसा कि तिर्मिजी की रवायत में है जो हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला से मरवी है कि यहूद की एक जमात आपकी खिदमत में हाजिर होकर कहने लगी, ऐ अबुल कासिम हमें अर्राद की हकीकत बतलाइए। तो आपने जवाब दिया कि अर्राद एक फरिश्ता है जिनको बादलों के वास्ते मुकर्रर किया गया है, उनके हाथ में आग का एक कोड़ा होता है जिससे वो बादलों को हकाकर जहां चाहते हैं ले जाते हैं। तो फिर यहूदियों ने सवाल किया कि ये आवाज जो आती है उसकी हकीकत बताएं। तो आपने जवाब दिया कि वो फरिश्ते के बादलों को डांटने की आवाज होती है जिस डांट की वजह से उस मकाम पर बादल पहुंच जाते हैं जहां का हुक्म होता है। तब उन यहूदियों ने कहा, सदकता कि आपने सच फरमाया। आगे फरमाया गया, वतुसब्बिहुल मलाइकतु मिन खीफतिही अल्लाह
और दीगर फरिश्ते भी अल्लाह की पाकी बयान करते हैं अल्लाह की हैबत से। वही मिन शय इन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दिही लाकिन ला तफ़क़हून तस्बीहहुम। यहां पर मलाइका से मुराद मलके राद के आवान व अंसार हैं या तमाम दीगर मलाइका मुराद हैं, और मिन खीफतही का माना मिन हैबतही व जलाल ही है। और वयुरसिलु सवाइक वही नारुन तखरुजु मिन अस्सहाबे फयुसीबु बिही मन यशाउ फतुरिकुहु। ये जो फरमाया गया इसका तर्जमा ये है कि और वो अल्लाह बिजलियों को भेजता है और वो एक किस्म की आग है जो बादलों से निकलती है, फिर उसको गिरा देता है जिस पर चाहता है, चुनांचे वो आग उसको जला डालती है। यहां पर सवाइक का लफ्ज आया है जो सायका की जमा है, जमीन पर गिरने वाली बिजली को कहते हैं, यानी बिजलियों को जमीन पर गिराकर जिसको अल्लाह ताला चाहता है जला डालता है। इसके बारे में सायका के बारे में एक कौल ये भी है कि वो यानी सायका वो तेज आवाज है जो फिजा से नीचे उतरते उतरते आग में तब्दील हो जाती है। आगे फरमाया गया वनजल फी रजुल बअथ इलैहि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन यदउहु फकाल मर रसूलुल्लाह वमल्लाह अमिन ज़हबिन हुआ अम मिन फिज़तिन अम नुहासिन फनजलत बिही सायकतुन फज़हबत बिक़िफ़ रासिही। ये अगली आयत करीमा उस शख्स के बारे में नाजिल हुई जिसके पास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जमात को दावत इलल ईमान की गरज से भेजा, तो उस शख्स ने जवाब दिया कि रसूलुल्लाह कौन है और अल्लाह क्या चीज है, क्या वो सोने का है या चांदी का है या तांबे का है। तो उस पर आसमान से बिजली गिरी जिसने उसके सर की खोपड़ी को खत्म कर दिया। وهم الكفار يجادلون يخاصمون النبي في الله وهو شديد المحال القوه او الاخذ। और वो लोग यानी कुफार मक्का अल्लाह के बारे में नबी से जिदाल करते हैं जबकि वो जबरदस्त कुव्वत वाला है या जबकि वो जबरदस्त पकड़ वाला है। महाल अलमहल से मुश्तक है जिसका माना है कुव्वत और पकड़, जैसा कि मुफस्सिर अल्लाम ने यही माना मुराद लिया है और बाज ने महाल का माना इंतकाम लिया है। ए शदीदुल इंतकाम मतलब यह है कि उस शख्स के नबी से जिदाल करने का बुरा अंजाम यह हुआ कि फौरन एक बिजली गिरी और उस शख्स की खोपड़ी को सर से जुदा कर दिया। और ऐसा क्यों ना हो, अल्लाह ताला तो सख्त पकड़ वाला है या अल्लाह ताला शदीदुल इंतकाम है, इसलिए इंतकामन सख्त पकड़ किया। आगे फरमाया गया लहू तआला दावतुल हक
आगे फरमाया गया लहू तआला दावतुल हक, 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 ऐ कलिमतुहु वहिया ला इलाहा इल्लल्लाह والذين يدعون بالياء والتاء يعبدون من دونه أي غيره وهم الأصنام لا يستجيبون لهم بشيء مما يطلبونه إلا استجابة كباسط أي كاستجابة باسط كفيه إلى الماء على شفير البئر يدعوه ليبلغ فاه بارتفاعه من البئر إليه وما هو ببالغه أي فاه أبدا فكذلك ما هم بمستجيبين لهم وما دعاء الكافرين عبادتهم الأصنام أو حقيقة الدعاء إلا في ظلال زائين اللہ ہی کے لیے دعوت الحق ہے یعنی اسی کا کلمہ برحق ہے اور وہ لا الہ الا اللہ ہے اور اللہ کو چھوڑ کر جن بتوں کی وہ عبادت کرتے ہیں یہاں پر یدعونا یا کے ساتھ بھی ہے اور تا کے ساتھ بھی ہے یعنی تدعونا ان کا حال یہ ہے کہ ان کو کچھ بھی جواب نہیں دے سکتے ان چیزوں کے بارے میں جو وہ لوگ ان بتوں سے طلب کر رہے ہوتے ہیں مگر اس شخص کے جواب دینے کی طرح جو کنویں کے منڈیر پر کھڑے کھڑے اپنی ہتھیلی پھیلائے ہوا ہو پانی کی طرف اور اس سے سوال کر رہا ہو کہ کنویں سے بلند ہو کر اور اٹھ کر اس کے منہ میں پہنچ جائے حالانکہ وہ کبھی بھی اس کے منہ میں پہنچنے والا نہیں ہے تو اسی طرح وہ اصنام بھی ان کی مطلوبہ چیزوں کو پورا کرنے والے نہیں ہیں اور نہیں ہیں کافروں کا بتوں کی بندگی کرنا یا کافروں کا ان سے دعائیں مانگنا مگر گمراہی اور عکارت محض مطلب یہ ہے کہ اللہ ہی نے کلمہ حق لا الہ الا اللہ کو مشروع فرمایا اور اسی نے اس کا حکم فرمایا یعنی اللہ اس کلمہ حق کو اسلام کے واسطے کنجی کا درجہ دیا
कि उसके बगैर इस्लाम में कोई दाखिल ही नहीं हो सकता। या मतलब यह है कि लहू दावतुल हक यानी उसी के लिए सच्ची पुकार है, इस तौर पर कि वही हर किस्म के नफ़ो नुकसान का मालिक है, लिहाजा उसी को पुकारना और उसी की इबादत करनी चाहिए कि ज़रूरतों को पूरा करना उसी के इख्तियार में है। रहे असनाम तो उनका मामला तो ये है कि वो आजीज़ महज हैं, उनको पुकारने से कोई फ़ायदा नहीं, वो कभी ज़रूरतों को पूरी करने पर कुदरत नहीं रख सकते। आगे जो है वल्लज़ीन यदून मिन दूनही, इसी मजमून को एक मिसाल से वाज़े किया जा रहा है कि जो लोग अल्लाह को छोड़कर दूसरों को मदद के लिए पुकारते हैं उनकी मिसाल ऐसी है जैसे कोई शख्स कुएं के किनारे पर खड़ा हो और दोनों हाथ फैलाकर पानी से कहे कि ऐ पानी मेरे मुंह तक आ जा। जाहिर है कि पानी जामिद और लाशऊर चीज है, उसे ये पता ही नहीं है कि हाथ फैलाने वाला प्यासा है और न ये पता है कि ये हाथ फैलाने वाला मुझसे अपने मुंह तक पहुंचने का मुतालबा कर रहा है और न उसमें ये कुदरत है कि अपनी जगह से हरकत करके उसके मुंह तक पहुंच जाए। इसी तरह ये मुशरिकीन अल्लाह के सिवा जिन बुतों को पुकारते हैं उन्हें न ये मालूम है कि कोई उन्हें पुकार रहा है और न ये मालूम है कि उनकी फला हाजत है और न ये मालूम है कि उस हाजत रवाई की और ये भी मालूम नहीं है कि उनकी हाजत पूरी की जाए और न उनमें उस हाजत रवाई की कुछ कुदरत है। तो जिस तरह कुएं का पानी अपने इज्ज़ और लाशोरी की वजह से पानी तलब करने वाले को महरूम रखेगा, इसी तरह बुत भी अपने इज्ज़ और लाशोरी की वजह से हाजत तलब करने वाले को महरूम रखेगा। वाखरु दावा।